हेलो दोस्तों, क्या आप लोग भी अपने मोबाइल के कीबोर्ड के साउंड को आप ऑन करना चाहते हैं? कीबोर्ड पे जब भी आप टाइपिंग करें तो हर की आपको साउंड सुनाई दे, अलग-अलग टाइपिंग सुनाई दे। तो इसको आपको इनेबल करने के लिए यदि आप लोग न्यू यूज़र्स हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को अपने किसी भी स्मार्टफ़ोन के आपको सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आ जाने के बाद ये आपको ऊपर साइड सर्च बार का ऑप्शन आपको शो करेगा। इस सर्च बार के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद ये आपको आपका कीबोर्ड नज़र आएगा। या आपको कीबोर्ड में सेटिंग का ऑप्शन आपको शो करेगा। इस सेटिंग के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद ये आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। इस तरह के इंटरफेस में आपको दूसरा ऑप्शन मिलेगा प्रेफरेंस। प्रेफरेंस के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। प्रेफरेंस के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर देने के बाद ये आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल कर लेने के बाद ये आपको की प्रेस में ऑप्शन मिलेगा साउंड ऑन की प्रेस। ये ऑप्शन आपका ऑफ होगा। इसको आपको इनेबल करना होगा इस तरह से। इनेबल कर देने के बाद अब आपके कीबोर्ड में आप कुछ भी टाइप करेंगे उसका साउंड आपको आएगा। ठीक है, मैं आपको टाइप करके दिखा देता हूँ। आप कुछ भी टाइप करेंगे कुछ इस तरह का साउंड आएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप इस सेटिंग को ऑन कर सकते हैं। यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।